الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعاشروهن بالمعروف فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي جناب بابو محمد امام الدين صاحب ابن محمد صدیق جو اس وقت مجلس کے دولہا ہے شادی کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں اور ان کے ہمراہ آئے ہوئے مہمانان مجلس کے تمام حاضرین حضرات و خواتین ہم سب مسلمان ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ نکاح ہمارے مذہب میں عبادت ہے اور انبیاء کی سنت ہے تمام نبیوں نے شادی کی سب کو اللہ تعالیٰ نے بیوی بچوں والا بنایا تھا ہم جس نبی کی امت ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی 12 شادیاں کی اور انتقال کے وقت میں 9 بیویوں کو چھوڑ کر آپ دنیا سے رخصت لے جو باری باری سے انتقال کر دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے جب نکاح نبی کا طریقہ ہے تو مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ جو چیز عبادت ہے جو دین کا حصہ ہے اس کو دینی طریقے پر انجام دے نہ یہ کہ غیر مسلموں کی دیکھا دیکھی کر رسم و رواج میں ہم لوگوں کی بھی شادی مسلمانوں کی بھی شادی اتنی جکڑ گئی ہے کہ شادی کرنا بہت مشکل ہوگا یہ جا رسمیں ہیں چاہے وہ ہلدی کی شکل میں ہو دلہا دلہن کے دیکھنے اور دورے کی شکل میں ہو تحفے تحائف مختلف اوقات میں دونوں طرف سے تحفوں کا تبادلہ ہو بارات کی شکل ہو بارات میں گاجے باجے کے ساتھ ناچتے گاتے پٹاخہ پھوڑتے ہوئے آنے کا مسئلہ ہو یا پھر صرف جہیز کا مطالبہ ہو یا لڑکی والوں کی طرف سے ساری محبت کا مطالبہ ہو ان ساری چیزوں نے نکاح کو گوشتر کر دیا اور اسی کی وجہ سے معاشرے میں بے حیائی اور برائی بھی بڑھتی جا رہی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سب سے برکت والا نکاح وہ ہے جس کو رچانے میں خرچہ کم آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سب سے برکت والی عورت وہ ہے جس کا مہر کم ہو شادی میں جتنا کم خرچ کیجیے گا اتنا برکت اتنی زیادہ برکت ہوگا چند لوگوں کے ساتھ آ گئے نکاح پڑھا لیا لے گئے اور اللہ نے جو رخصت دی ہے آپ کو اس کے حساب سے ایک ولیمہ کا انتظام کر دیا اتنی صلاحیت ہے اسی کے مطابق نہیں ہے کچھ بھوج بھات کرنے کی صلاحیت نہیں ہے اس کی ٹائم پر رکھنے شادی کو بلا لیجیے وہی آپ کا ولیمہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مالیدہ بنوایا تھا حضرت زینب سے شادی کی تھی تو آپ نے مالیدہ بنوایا حضرت صفیہ کی سے آپ نے شادی کی خجور کا اور روٹی کا مالیدہ آپ سے بنوایا لیکن آپ نے بنایا کہ اگر اللہ نے طاقت دی ہو عزت دی ہو تو ایک بکری کرو ایک بکری صحیح ولیمہ کرو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو بکری کرو چار بکری کرو صلاحیت کے مطابق کرو لیکن اس میں بھی نام محفوظ نہیں ہونا چاہیے تو شریعت کا مزاج یہ ہے کہ نکاح کو آسان کرو نکاح کو آسان کرو گے تو زناکاری مشکل ہو جائے گی نکاح مشکل ہو جائے گا تو زناکاری آسان ہو جائے گی
गर्व कर दिया। हम इतने साल से ज्यादा की नहीं बल्कि 25 साल 28 साल 30 साल 35 साल की लड़कियां गाँव में बैठी हुई है, इससे नहीं मिल रहे हैं क्या? इसमें वो अंजाम देने के लिए जितने पैसे चाहिए वो माँ बाप के पास नहीं है। मुस्लिम मुआशरे का बहुत बड़ा अलमिया और बड़ी मुसीबत है। और आज भी सोचते हैं कि लड़की किसी के साथ भाग निकली, भाग खड़ी क्या है ये सब? मुआशरा बदनाम हो रहा है, लड़की बदनाम हो रही है, हमारे आप कर्म से हमारा चीन बदनाम हो रहा है। इसलिए अल्लाह के वास्ते ये सब चीज को हटाइए, ये सब चीज को अपनी जिंदगी में कम कीजिए। आने की भी बात है, निकाहता आने आए हैं, कितने बजे आना चाहिए था? 5 बजे खाना खाइएगा, 5 बजे खाने का टाइम है। लड़कियां खाने के लिए आए हैं, रात का खाना खाने के लिए आए। अब एक आदमी जिसने सुबह नाश्ता किया होगा 9 बजे बारात की वजह से, वो बेचारा तो चक्कर में है, वो बेचारा शराबी से होगी अभी से भूखा हुआ है। अब आप बताइए कि अभी 5 बजे आप खाना खाने जाएंगे, ये कोई खाने का टाइम है? तो आपको मुसलमान ही का है, यही नमाज पढ़ते, ईका करते, सुबह खाना खाते, 4 बजे 5 बजे आराम से चले जाते। सबको बदल नहीं है, तो अच्छी बात नहीं है, अच्छी बात नहीं है। बड़े बड़े लोगों को देखते हैं, बड़े बड़े इंजीनियर डॉक्टरों का निकाह हम पढ़ाते हैं, देखते हैं 10 आदमी से आए, 8 आदमी से आए, बात निकाह में बढ़िया कसार 1,000 500 2,000 को बेहतरीन होटल में जियाफत करता है, लेकिन बेटी वाले के यहाँ एकदम से पूरा गाँव खाली नहीं हो जाता है। बड़ा अल्लाह ने उसे दिया, उसके घर में दिलाई, उनको खत्म कीजिए, सब शादी में बरकत होगी, यही तो बरकत से शादी खाली रहेगी। आप ही जानिए इतनी सी बात का करके हम जब आपको ये कहना चाहते हैं कि अल्लाह की नसीहत है हम मर्दों के लिए कि अपनी बीवियों के साथ अच्छा सुलूक किया करो। अगर हो सकता है कि कभी कोई अल्लाह तुमको नागवार लगे, कोई आदत उसकी नागवार लगे, तो अल्लाह का सब्र करो, इंशा अल्लाह ताला उस औरत के जरिए तुमको बहुत सी भलाइयों से हम नवाज करें। हो सकता है कि उसकी आदत अच्छी हो जाए, उसके अखलाक अच्छी हो जाए, शादी की बरकत से तुम्हारी रोजी रोटी में अल्लाह ताला इजाफा कर दे, ये औलाद अदा करे। तो हम खास तरीके से जोरा बाबू आपको नसीहत करते हैं और हर नौजवान को नसीहत करते हैं कि साहबी बीवी है, साहबी औलाद है, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतर इंसान वो है जो अपनी बीवी बच्चों के हक में बेहतर है। वो बीवी पर ज्यादती नहीं होनी चाहिए, जुल्म नहीं होना चाहिए। देखा कितना बड़ा मसला खड़ा हो गया है, तो इसलिए सब्र के साथ रहना है। बीवी की थोड़ी तकलीफ भी है तो सब्र करना चाहिए, बीवी को भी चाहिए जो शोहर को बर्दाश्त करे और दोनों वजह से डरते हुए मियां बीवी एक दूसरे के हक को अदा करेंगे। जो खाते हैं खिलाइए, जो पहनते हैं पहनाइए, जिस मैार की जिंदगी आपकी है उसी मैार की जिंदगी बीवी को दीजिए। और बीवी को भी चाहिए कि नेकी और भलाई की बात शोहर करता है तो उसकी बात माने, बगैर उसकी इजाजत से किसी मर्द को घर में आने ना दे, बगैर उसकी इजाजत से बैठे में चली जाए। सचा ये घर में जो शोहर कमा करके देता है उसको ईमानदारी के साथ, हमानदारी के साथ मर्द के पैसे को, कमाए हुए पैसे को समेट के घर में रखे, बाल बच्चों को अच्छी तालीम तरबियत दे। ये सारी जिम्मेदारी औरतों की है। तो मर्द की जिम्मेदारी कमाने घटाने औरतों पर खटनी है और औरतों की जिम्मेदारी मर्द के घर के इंतजाम को दुरुस्त करने की है। तो अगर दोनों आप लोग या हर कोई जो आप मर्द और औरत एक दूसरे के हक को सही तौर पर अदा करेगा तो इंशाअल्लाह ताला रिश्ते में वो सही रहेगी और कायम रहेगा रिश्ता। यही दुआ है कि अल्लाह ताला आप दोनों को जो नए रिश्ते के सूत्र में, नए बंधन में, रिश्ते के शादी के रिश्ते में बदलने वाले हैं, अल्लाह ताला आपको भी अच्छी तौफीक दे और हम लोग जो शादी शुदा लोग हैं, बीवी बाल बच्चे वाले हैं, हम लोगों को भी अल्लाह ताला अपनी बीवियों के साथ, अपने बच्चों के साथ अच्छा सलूक करने की तौफीक अता फरमाए। और मुस्लिम मुआशरे में जो ये बेहयाइयां और बुराइयां हैं और बहुत सी रस्में हैं और लानत है जो गैर कौमों का देखा देखी जा रही है, उनसे हम और आपको बचने की सख्त जरूरत है। इन्हीं चंद कलिमात के बाद हम अपनी नसीहती कलिमात को खत्म करते हैं और अपनी निकाह आपके ऊपर पेश करते हैं। लड़की का नाम है फायजा तदबीर, वालिद का नाम है लड़की के अबुल कलाम आजाद, मकाम अमलीहा, कोर्स या वाया छटाई पट्टी, जिला दरभंगा। महल रखा गया है 125 सोना, जिसको 15 ग्राम मैंने कर दिया है। जब भरी हुई तो चलती नहीं है तो इसलिए 125 भर हुआ वही आपका 15 ग्राम। तो 15 ग्राम सोना स्टैंडर्ड सोना जो होता है 24 कैरेट को। अब हम पेश करते हैं आपके सामने अजीजा फायजा तदबीर।
विंस जनाब अबुल कलाम आजाद साहब मकाम अम्बिया छुटाई पट्टी दरभंगा को मैंने लड़की के बाप अबुल कलाम आजाद की इजाजत से और अपनी वकालत में 15 ग्राम सोना स्टैंडर्ड 24 कैरेट के वक्त जनाब हाजी मोहम्मद वाली साहब पैगम्बरपुर दरभंगा और जनाब फारूक मेजानी साहब और अब्दुल्ला बिस्मिल मधुबनी जिनका वो केस हॉस्पिटल है इन 2000 की नामजद गवाही है और सिविल हाजिर है मस्जिद की गवाही में आपकी जरूरत में दी आपको कबूल किया बोलो कबूल तुम्हें को करना है दरभंगा को मैंने वली की इजाजत से अपनी वकालत में 15 ग्राम सोना स्टैंडर्ड 24 कैरेट मार के और मैंने हाजी मोहम्मद सारे साहब दरभंगा जो लड़की के अपने सगे मामा है या मामू है और जहाँ फारूक मेजानी साहब और जुरा बिस्की मधुबनी वाले इन दो नाम से गवाहान और दीगर हाजरी ने मस्जिद की गवाही में आपकी जोशियत में दी आपने कबूल किया मुबारक मुबारक अल्लाह सारे दोनों को खैर और भलाई के काबू पर मुस्तफ़ इनके रिश्ते में अल्लाह बरकतता फरमा और इनकी रोटी में अल्लाह तला बरकतता फरमा नेकी और भलाई पर मंगी को अल्लाह तला कायम रिश्ते को अल्लाह तला मजबूत और मुसलमानों को अल्लाह को भी पता फरमा के वो अपने रिश्तों को अपने बेटे बेटी के रिश्तों को सुन्नत के मुताबिक अंजाम दें रब बना तेरा दुनिया हसना वकील आखिरत हसना वकील आज़ाब अल्लाह वा आख़िर दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आमीन।